मुश्किल वक्त से ही हमारी पहचान होती है और हम मुश्किलों से कैसे निपटते हैं वो मायने रखता है। हम जब मुश्किल समय से गुजरते हैं तो वो हमारे दिमाग में बस जाता है और वो कभी भी फट सकता है। अगर तुम उसका सामना नहीं करोगे तो वहीं फंसे रह जाओगे। मुश्किल रास्ता चुनना और सही रास्ता चुनना दोनों एक ही बात है बच्चे। जिंदगी में कुछ भी हासिल करना आसान नहीं होता और एक उम्र के बाद हमें मुश्किलों का सामना करना चाहिए।